मर्सिडीज की सी क्लास अब कुछ दिनों तक मेरे पास में यही रहेगी जब तक सुपर कार नहीं आती। ये देखो कितना मस्त है। मेरे को तो शर्म एक जैसा लगता है बेटा। आज अम्मा को बिठा दिया मर्सिडीज में फर्स्ट टाइम। ये कैमरा है क्या? कहाँ है कैमरा? स्क्रीन होती है। गाइस ये देखो गाड़ी के ऊपर क्या हो गया। हमने रैप उतारा था ना तो आई थिंक उसकी गोंद रह गई यहाँ पे। मतलब उस दिन तो नहीं दिख रही थी लेकिन आज जो कितनी सारी दिखती है भाई। ये निकलवानी पड़ेगी हमको सारी। ये देखो यहाँ भी है, ये देखो यहाँ भी है, ये सब निकलवानी पड़ेगी। और पीछे तो भाई पूरी है देखो, बहुत अजीब सी लग रही है, निकलवानी पड़ेगी सारी, गंदी लग रही है। पूरी इधर भी है भाई। गाड़ी खराब हो गई पीपीएफ निकालने के बाद और अभी तो हमने बोनेट की निकाली भी नहीं है। बोनेट ब्लैक ही है।